गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू राज मल्होत्राज आगे। सो गाइज, पीडीएफ फॉर टुडे सेशन हैज ऑलरेडी बीन अपलोडेड ऑन आर टेलीग्राम ग्रुप। यू कैन डाउनलोड द पीडीएफ फ्रॉम देयर। तो पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, इट इज अवेलेबल ऑन आर टेलीग्राम ग्रुप। ओके, सो वी आर अबाउट टू स्टार्ट द सेशन। यू हैव टू गिव मी जस्ट फ्यू मिनट्स, लेट अदर पीपल ऑल्सो ज्वाइन इन एंड देन वी आर गोइंग टू स्टार्ट द सेशन। जल्दी से हम सेशन को शुरू करेंगे, सो वील वेट फॉर सम टाइम। So yesterday there was no The Hindu edition as because of the Vijay Dashmi. Okay, so छुट्टी थी वहाँ पे। So Shaik, Mohit, Pranjal, Vivek, Shivani, Aniket, good morning. Vijay, good morning. So if you have any doubt related to anything, you can ask it right now. We can discuss that doubt first. अगर आपको कोई doubt वाउट लग रहा है तो हम लोग अभी discuss कर लेते हैं। Okay. Oswald. Oh. Bhaskar, good morning. चलिए, सफिशियंट नंबर ऑफ पीपल। शिवानी, यू आर आस्किंग प्लीज एक्सप्लेन UNHRC, लाइक व्हाट एग्जैक्टली यू वांट टू नो इन UNHRC, मींस व्हाट टाइप ऑफ एक्सप्लेनेशन डू यू वांट रिगार्डिंग इट। सो इंस्टेड ऑफ लाइक गोइंग विद द ओके ग्रेट, यस यू शुड लाइक वॉच सच वीडियोज, आपको हेल्प जरूर करते हैं। So anyways, let's start what exactly is there for us in today's newspaper. देखते हैं आज की अखबार हमारे लिए क्या लेके आई है। Okay, so without ado, let's see what is there in it. So two militants behind recent civilian deaths, like we know about this thing. Okay, now militants have been killed. But the point is that the fundamental question is that is it the end of, okay, is it the end of terrorism in Kashmir? Is it the end of terrorism in this Kashmir? In Kashmir. So this is the fundamental question. भाई आपने achieve क्या किया है? You have eliminated those like terrorists. So are we able to deal with them completely? Okay. So before moving ahead, I would like to draw your attention towards 2019 mains question. देखिए 2019 mains में ना एक question था. Okay. Which was around ki tell us what do you understand by overground worker? What do you understand by overground worker? Okay, so terrorism and Naxalism, they have overground workers. ठीक है ना, उनके overground workers होते हैं. Okay, now apart from that, see how will you address this particular issue related to Kashmir and what will be your solution. So you have to address this issue in two parallel lines. Okay, one parallel line will point towards the coercion ki military bhi aapko jo hai ek tarike se wo method use karna padega, coercive method. Plus another thing is that you have to provide them with development. Okay, you have to provide them with development bhi aapko saath saath provide karni padegi. Because without that, definitely there will be alienation of youth. Youth aapka alienate ho jayega. And if there is a alienation of youth, definitely it is not in great interest of India. Okay. Aur wo terrorists ke liye ek tarike se recruit ground ka kaam karta hai. So alienated youth is basically a resource for terrorism. Okay. You should know about this particular thing. So you have to address all these issues. You have to provide them with hope. Hope of employment. Hope of better life. Okay. Life which is not having lockdowns, कोई भी lockdown वहां पे ना हो, this sort of arrangement has to be made. ये solution है आपके कश्मीर का. And apart from that, you need to understand, if you are writing an answer, okay, on Kashmir, कश्मीर के ऊपर कोई भी आप answer लिख रहे हो, what will be your concluding remarks? Okay, what will be your concluding remarks? ठीक है ना,
आपका कंक्लूडिंग रिमार्क्स क्या हो सकता है उस आंसर को एंड करने के लिए. सो यू शुड नो अबाउट दिस थिंग. अटल बिहारी वाजपेयी, ओके, ही मेड अ स्टेटमेंट दैट सॉल्यूशन ऑफ द कश्मीर लाइज इन कश्मीरियत, जमहूरियत, इंसानियत. ओके, कश्मीरियत, जमहूरियत, इंसानियत मीन्स यू हैव टू मेक श्योर दैट द कश्मीरी आइडेंटिटी विल बी प्रिजर्व्ड, प्रोटेक्टेड. जमहूरियत इन द सेंस यू हैव टू फाइंड सॉल्यूशन विद द डेमोक्रेटिक वे, विद द कंपैशन ऑफ ह्यूमन हार्ट. इंसानियत का एंगल आता है आपका कंपैशन ऑफ ह्यूमन हार्ट का. ओके, दिस इज व्हाट अटल बिहारी वाजपेयी हैज सजेस्टेड, और यही आपका सॉल्यूशन वहां पे नजर आएगा. यू हैव टू विन देयर हार्ट्स, ठीक है ना. सो ये एक चीज का ध्यान रखना है. एंड अदर देन दैट, लाइक वेन एवर वी आर हैप्पी इफ समवन इज डाइंग इन कश्मीर, अगर हमें खुशी होती है कि कश्मीर में समवन इज डाइंग, ओके, और आप मल्टीपल कर्फ्यूज लगाते हो, सो लाइक यू शुड नो अबाउट दिस थिंग. इट इज नॉट गोइंग टू यू नो टेक यू टू अ राइट एंड. ओके, ये आपको सही दिशा में नहीं लेके जाएगा. दैट्स द पॉइंट हियर, ठीक है ना. सो एक शायरी है इस चीज के ऊपर. ओके, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा लहू से धो रहे हो, वतन का चेहरा लहू से धो रहे हो. गुमान तुमको है कि रास्ता बन रहा है, गुमान तुमको है कि रास्ता बन रहा है, यकीन हमको है कि मंजिल खो रहे हो, यकीन हमको है कि मंजिल खो रहे हो. ओके, सो यू हैव टू बी कंपैशनेट व्हाइल डीलिंग विद कश्मीर, ठीक है ना. गोलियों से सॉल्यूशन नहीं आता है, ठीक है. सो दिस इज व्हाट इज देयर इन इट. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ, आगे चलते हैं. ओके, सो हसीना वाउज एक्शन ऑन द पंडाल अटैक ड्यूरिंग द दुर्गा पूजा, एंड डेफिनेटली सी यू नीड टू अंडरस्टैंड दीज डेवलपमेंट्स आर इम्पोर्टेंट. व्हाई दीज डेवलपमेंट्स आर इम्पोर्टेंट, बिकॉज दिस इज द साइन ऑफ इंक्रीज्ड रेडिकलाइजेशन इन इंडियाज नेबरहुड. यहां से आपको पता लगेगा कि हमारे यहाँ पे रेडिकलाइजेशन कितनी हो रही है, ठीक है ना, कितनी रेडिकलाइजेशन हो रही है इंडिया के नेबरहुड के अंदर. नाउ टुमारो इफ यू आर लाइक इफ देर इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन ऑन इंडिया बांग्लादेश, ओके, इंडिया बांग्लादेश के ऊपर अगर कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, सो डेफिनेटली यू हैव टू एड्रेस दीज पर्टिकुलर थिंग्स. ये बिल्कुल आपको एड्रेस करना पड़ेगा, बिकॉज हिंदू माइनॉरिटी विल बी लाइक दे आर टारगेटेड देयर, ओके, बिकॉज ऑफ द इंक्रीज रेडिकलाइजेशन. सो ऑन इवन ऑन द ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड अगर हम देखें, ओके, सो दीज थिंग्स आर टू बी मैंशन इन योर आंसर्स. थोड़ा थोड़ा आपको ये सारी चीज़ें मैंशन करनी पड़ेंगी, बिकॉज इंडियन गवर्नमेंट डेफिनेटली दे विल रेज द कंसर्न. वहाँ पर इंडियन एम्बेसडर जो होंगे उन्होंने इस चीज़ का इशू जो है इसको रेज जरूर किया होगा. सो यू हैव टू मैंशन अबाउट सच थिंग्स. एंड अदर थिंग इज दैट लाइक वट विल बी द फ्यूचर ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट. ओके, सो अर्लियर बांग्लादेश वॉज वन कंट्री विच वॉज रियली हैविंग अ क्लोज रिलेशन विद इंडिया, ठीक है ना. एक कंट्री ऐसा है जो बहुत क्लोज रिलेशन हमारे साथ मेंटेन कर रहा है. सो टू मेंटेन द सेक्युलर फैब्रिक ऑफ द होल यू कैन से यूनिट, जैसे सार्क की बात करें या फिर साउथ एशिया की बात करें, ओके, सो इफ यू वॉन्ट टू प्रिजर्व द सेक्युलर लाइक यू नो वैल्यू ऑफ द होल यूनिट, सच थिंग्स हैव टू बी अवॉइडेड एट एनी कॉस्ट. ओके, एंड फॉर दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड इट माइट रिक्वायर सम कोऑपरेशन एट आर एंड ऑल्सो. हमारी तरफ से भी कुछ कोऑपरेशन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है. सो वी कैन शेयर आर एक्सपीरियंस विद बांग्लादेश गवर्नमेंट. ओके, वी हैव डन फ्यू थिंग्स फॉर द डी रेडिकलाइजेशन. हमारे यहाँ पे डी रेडिकलाइजेशन जो है हमने काफ़ी अच्छे से किया है. क्यों? इंडिया के अंदर देर वर वेरी लेस पीपल हु ज्वाइंड ISIS. बहुत कम लोगों ने ISIS ज्वाइन किया था. सो दिस इज द रियली गुड थिंग. दिस इज द अचीवमेंट ऑफ इंडियन वैल्यू ऑफ सेकुलरिज्म. सो दिस इज द सेम थिंग दैट अदर कंट्रीज शुड लर्न फ्रॉम इंडिया. ओके, उनको भी ये चीज़ हमसे सीखनी चाहिए, ठीक है ना. सो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जो यहाँ पे हुई हैं. सो अदर देन दैट, ओके, सो मुड्डूमलाई टाइगर कैप्चर्ड आफ्टर 22 डे ऑपरेशन. ओके, सो वी आर गोइंग टू डील विद दिस इन डिटेल. इसको थोड़ा डिटेल में जानेंगे कि मुड्डूमलाई की क्या कहानी है, ठीक है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो अबाउट दिस थिंग. ओके, यू शुड नो अबाउट दिस पर्टिकुलर फैक्ट दैट मुड्डूमलाई नेशनल पार्क, इट इज लोकेटेड इन विच पर्टिकुलर स्टेट, यू शुड बी क्लियर अबाउट दैट. अपार्ट फ्रॉम दैट यू शुड नो दैट दिस इज एट द ट्राई जंक्शन. ओके, तो तीन है बेसिकली, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु के ट्राई जंक्शन पे है, एंड लाइक लोकेशन इज इन तमिलनाडु. सो यू शुड हैव आइडिया अबाउट दैट. अदर थिंग, अदर क्वेश्चन दैट कैन बी आस्क्ड इज रिलेटेड टू द फ्लोरा एंड फौना ऑफ द पार्क. ओके, कि पार्क के अंदर फ्लोरा फौना किस टाइप का है, सो यू शुड हैव क्लैरिटी ओवर दैट ऑल्सो.
उस चीज को लेके भी आपको बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है ना। सो टाइगर रिजर्व लोकेटेड इन नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु, ओके, एज द ट्राई जंक्शन ऑफ कर्नाटका केरला तमिलनाडु, ओके, सो इट्स अ पार्ट ऑफ नीलगिरो बायोस्फीयर रिजर्व। अगेन ऑल दिस इन्फॉर्मेशन इज इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रीलिम्स, आपके प्रीलिम्स के लिए सारी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। सो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है, अलॉन्ग विद देर आर लाइक देर आर अदर पार्ट ऑल्सो, वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, बांदीपुर नेशनल पार्क भी है, ओके, सो लाइक मुखूर्ति नेशनल पार्क, साइलेंट वैली, लाइक दे ऑल आर पार्ट ऑफ द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, ओके। दिस होल इन्फॉर्मेशन इज इंपॉर्टेंट फॉर यू। अदर थिंग इज दैट लाइक दिस टाइगर रिजर्व इट देर इज टॉल ग्रास, ओके, एलिफेंट ग्रास वहाँ पे होती है यहाँ पे, ठीक है ना। बैम्बू ऑफ जायंट वेराइटी लाइक इट इज ऑल्सो फाउंड देयर, टीक रोजवुड, दीज आर द वेजिटेशन ट्रीज, ओके। सो ये सारी चीजें आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है जी। अब यहाँ पे कुछ स्पीशीज हैं, यू शुड हैव आइडिया अबाउट देम ऑल्सो। सो डेफिनेटली टाइगर एलिफेंट तो वहाँ पे मिलेगा ही मिलेगा, देर शुड बी नो डाउट अबाउट इट, ओके। एंड दैट मालाबार जायंट स्क्वेरल, वाइल्ड डॉग, दीज आर द अदर स्पीशीज, यू शुड हैव इनसाइट अबाउट देम कि इस एरिया में ये सारी चीजें मिलती हैं, ठीक है ना। सो ये आपको थोड़ा सा मालूम होना चाहिए, ओके, ये आपको थोड़ा मालूम होना चाहिए। सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ, आगे चलते हैं। सो इन द मीन टाइम देर इज नथिंग मच, कुछ खास नहीं है यहाँ पे, ओके। सो इवन दिस एडिटोरियल दैट शशि थरूर मिस सर हैज रिटन, ओके, सो शशि थरूर सर ने एक एडिटोरियल लिखा है, बेसिकली ही इज सेइंग दैट ऑल कंट्री शुड सपोर्ट बॉलीवुड राइट नाउ, ओके। सो ये थोड़ी पॉलिटिकल टोनिंग वाला एडिटोरियल है, ठीक है ना। सो डेफिनेटली दिस इज रिलेटेड टू योर लाइक आर्यन खान केस विच इज गोइंग ऑन राइट नाउ, एंड ही इज पॉइंटिंग आउट दैट ओके इट इज द टाइम दैट वी हैव टू राइज इन डिफेंस ऑफ बॉलीवुड, दैट समवन इज टारगेटिंग बॉलीवुड एंड ऑल। तो ये इनका पॉइंट ऑफ व्यू है, ये इनका पॉइंट ऑफ व्यू है। सो इन योर आंसर राइटिंग वी कैन नॉट राइट सच थिंग्स, ओके, आप ये चीजें नहीं लिख सकते। इवन इफ यू वॉन्ट टू राइट, यू हैव टू यूज शशि थरूर नेम। अगर आपको एथिक्स पेपर 4 के अंदर कुछ क्वेश्चन इस टाइप से पूछ लेते हैं हम, ठीक है ना, दैट ओके गवर्नमेंट इज टारगेटिंग दिस एंड दैट केस स्टडी टाइप, सो देयर यू हैव यू कैन मेंशन अबाउट दैट ओके दिस वाज द इंसिडेंट, एंड इवन इफ यू वांट टू क्रिटिसाइज यू हैव टू यूज हिज नेम, ओके, यू कैन मेंशन अबाउट हिज नेम दैट ही वाज पॉइंटिंग अबाउट ऑल दीज थिंग्स, कि ये जो है शशि थरूर साहब इन चीजों के बारे में पॉइंट आउट कर रहे थे, तो आपको डायरेक्टली इनका नाम यूज करना पड़ेगा, ही इज अ रिनाउंड फिगर, ओके। बट दिस एडिटोरियल हैज अ political connotation and we are not going to cover that in this way, okay. So we are going to add few more things here. Now what could be the possible causes of drug abuse? Agar hum baat kare drug abuse ke, to causes kya kya ho sakte hain, theek hai, there could be multiple reasons. First reason is that family history of addiction, maybe there are multiple members who are also addicted jo ki same drug consume karte hon, this could be one of the reason. Mental health disorder, this could be one reason. Peer pressure, aap friends ke chakkar mein aake drugs lete ho. Lack of family involvement, okay, so one person is staying away from the family, bahut time se akele reh raha hai, so he might go for these things, theek hai na. Then like at the early age someone can start you know consuming drugs and all, so bade bacche jo hai basically like they can be the reason, okay, ki chote bachchon ko addict bana de. So taking highly addictive drugs, ye bhi ek reason ho sakta hai, theek hai na. So people like they consume marijuana and all, so it starts with that, okay, cheeze wahan se shuru hoti hain, because marijuana, hashish, they are gateway drugs, they are considered as gateway drug that you are entering there, after that you might move to नेक्स्ट लेवल, ओके, क्योंकि हाई आना बंद हो जाता है. नाउ फ्रॉम आर एग्जाम परस्पेक्टिव इफ यू सी, सो वी हैव दिस लोकेशन एंड दिस इज अ ट्रेजेडी फॉर अस, ओके, ट्रेजेडी इन द सेंस वी आर सराउंडेड बाय टू इम्पोर्टेंट ग्लोबल ड्रग ट्रेड एरियाज, ओके, सो दीज आर द प्रोड्यूसिंग यूनिट्स, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ठीक है ना, म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, वियतनाम, ओके, सो वी आर सराउंडेड बाय दिस एरिया. नाउ द पॉइंट इज दैट इफ यू हैव सीन रिसेंटली on the port, Adani port, okay, the amount of heroin that was caught near about 20,000 crore, okay, worth of heroin was caught. अब आप सोच सकते हो globally कितना बड़ा network चलता है, ठीक है ना, you can easily figure out that what sort of network that is there, okay, और पूरी दुनिया में कैसे drugs फैल रहा है. So ये आपको idea होना चाहिए इस चीज का. Other than that, why India is vulnerable? Why India is vulnerable? Okay, so you have to understand this thing. So we have porous border.
ठीक है ना, सबसे पहली चीज है पोरस बॉर्डर है, आराम से आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट एज वेल एज इन कश्मीर। ओके, अदर थिंग इज दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड वी आर द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी एंड अपार्ट फ्रॉम दैट योर कंट्री हैव अ डिसेंट नंबर ऑफ मिडिल क्लास पॉपुलेशन, ठीक ठाक लोगों के पास पैसा है यहाँ पे, ठीक है। सो इट मीन्स दैट इंडिया इज अ ह्यूज ड्रग मार्केट, इंडिया इज अ ह्यूज ड्रग मार्केट। सो ये पॉइंट आपको समझने की जरूरत है। अदर डिबेट इज दैट वट एवर इज हैपनिंग राइट नाउ, ओके, सो जो भी आर्यन खान एंड ऑल द होल इंसिडेंट एंड ऑल, ठीक है, जो चल रहा है वहां पे, वेदर दिस इज राइट और रॉन्ग, वेदर दिस इज राइट और रॉन्ग, ओके, दिस इज द पॉइंट है। सी वी आर नॉट एबल टू डिबेट दैट, ओके, कि भी लाइक ही इज अ सेलिब्रिटी सन एंड दैट्स वाई ही इज टारगेटेड एंड ऑल, वो सब नहीं होता है यहाँ पे, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू प्रूव थिंग्स इन द कोर्ट ऑफ लॉ। ओके, कोर्ट ऑफ लॉ में आपको प्रूव करना पड़ेगा एंड वो इतना आसान नहीं होगा बिकॉज यू रिक्वायर ऑब्जेक्टिविटी विद इट, उसके लिए आपको ऑब्जेक्टिविटी की जरूरत चाहिए। अदर एंगल टू दिस पर्टिकुलर इक्वेशन विच इज गोइंग ऑन राइट नाउ इज दैट दे वॉन्ट टू सेट एन एग्जाम्पल फॉर द होल सोसाइटी, दे वॉन्ट टू सेट एन एग्जाम्पल फॉर द होल सोसाइटी। ओके, नाउ द पॉइंट इज दैट इज इट गुड और बैड, इज इट गुड और बैड। ओके, सी संजय दत्त ऑल्सो वेंट टू जेल, ओके, सो लाइक दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ होगा हमारे यहाँ पे, तो ये कुछ सोचने वाली चीज है कि किस डायरेक्शन में हम आगे जा रहा है, बट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वी हैव टू कवर ओनली दीज पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स, ठीक है। अदर देन दैट वट कुड बी द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द ड्रग यूज, आपको नुकसान क्या हो सकता है पर्सनली। ओके, सो हेल्थ इश्यूज विल बी देयर, फैमिली विल बी इम्पैक्टेड, ठीक है ना, सोशल स्टिग्मा विल बी अटैच टू इट। ओके, ऑक्यूपेशनल हजार्ड आर देयर डेफिनेटली, क्यों, यू विल नॉट बी एबल टू परफॉर्म इन योर जॉब, आप परफॉर्म ही नहीं कर पाओगे इफ यू कीप ऑन इंटॉक्सिकेटिंग योर सेल्फ। देन वन कैन ऑल्सो एंड अप इन फाइट्स, तो लीगल कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, पता लगे आपके पड़ोसी ने केस कर दिया आपके ऊपर, ठीक है। सो दिस इज जस्ट वन एग्जाम्पल, ये ड्रग एब्यूज तक नहीं है, लाइक दिस इज ऑल्सो देयर इन द केस ऑफ इंटॉक्सिकेशन ऑल्सो, अगर लिकर कंज्यूम करते हो तो सारी चीजें उस केस में भी लागू हो सकती है। हेल्थ को नुकसान होगा, फाइनेंशियली डेफिनेटली आपको इम्पैक्ट पड़ेगा। ओके, सो वेन यू आर नॉट अर्निंग तो फाइनेंसिस का भी नुकसान होता है और कंजम्पशन में भी, तो फिर आप कुछ ना कुछ पैसा खर्च करते ही हो। ओके, सो दीज आर फ्यू थिंग्स दैट यू शुड नो दैट दीज आर द कॉन्सिक्वेंसेज। ओके, दीज आर द कॉन्सिक्वेंसेज। नाउ वेयर यू आर गोइंग टू यूज दिस इन्फॉर्मेशन, ये आप यूज कहाँ करोगे? सो देर इज अ हाई प्रोबेबिलिटी दैट इन जीएस पेपर 4 इन केस स्टडी, ओके, जीएस पेपर 4 केस स्टडी कैन बी आस्क्ड ऑन ड्रग एब्यूज, ठीक है जी, दैट ओके दैट यू आर वर्किंग एज अ डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट, यू हैव फाउंड दैट देर इज अ बंच ऑफ लाइक स्टूडेंट्स हु आर कंज्यूमिंग ड्रग्स, वो ड्रग्स कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, यूथ जो है ड्रग्स कंज्यूम कर रहा है इन योर एरिया, वट आर द लाइक पॉसिबल थिंग्स दैट यू आर गोइंग टू डू। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड वाइल राइटिंग एन आंसर यू शुड बी अवेयर अबाउट दैट, ओके, ड्रग कंजम्पशन हैज दीज कॉन्सिक्वेंसेज, तो जो वो ग्रुप ऑफ यूथ है उनको ये सब वो झेल रहे होंगे, सो यू विल बी एड्रेसिंग ऑल ऑफ देम, इन सारी मुद्दों को आपको एड्रेस करना पड़ेगा, ठीक है ना। सो ये दीज आर द एरियाज दैट यू शुड कीप इन योर माइंड वाइल राइटिंग एन आंसर फॉर योर केस स्टडी, कि ऐसा तो नहीं है उस यूथ के अंदर किसी की हालत खराब हो, हेल्थ खराब हो, फैमिली से कुछ कोई लोग अलग रह रहे हों। ओके, सो यू नीड टू एड्रेस ऑल दीज थिंग्स, वो सारी चीजें आपको एड्रेस करनी पड़ेंगी, दिस इज द पॉइंट हेयर, ठीक है ना, ये चीज आपको थोड़ा सा समझना है यहाँ पे। ओके, सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ, आगे चलते हैं, लेट्स सी व्हाट एल्स इज देयर फॉर अस। ओके, सो देखिए हियर, सो जस्ट गिव मी अ मिनट। ओके, सो हियर वी आर, विजिलेंस वैक्सीनेशन एंड एंडेमिक ऑफ COVID-19। ओके, सो लाइक दिस एडिटोरियल इज पॉइंटिंग आउट दैट ओके दैट आइदर लाइक आई गेस वी आर मूविंग टुवर्ड्स एंड ऑफ दिस पेंडेमिक, हम उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। सो ये कुछ एक चीजें हैं जो इन्होंने पॉइंट आउट की है। So, continued reduced transmission is an opportunity to progressively relax restriction, but under vaccination, ठीक है। So, we know that vaccination is producing results for us, okay? So, yesterday I was moving around the street और वहाँ पे दशहरा celebration जो है, it was like back, ऐसा था यहाँ पे, ठीक है ना, people were there on the street, तो जो रामलीला की झांकियाँ होती हैं वो निकल रही थी, ठीक है, कुछ अच्छी चीज़ें हैं। बट अदर थिंग इज दैट दिस पर्टिकुलर पार्ट, मास्क यूज, दिस वॉज मिसिंग। ओके, दिस वॉज मिसिंग। सो इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन टू मेक श्योर दैट पीपल डू वेयर मास्क।
ये तो जरूर आपको करना पड़ेगा थ्रू लाइक अवेयरनेस क्रिएशन एंड ऑल, अवेयरनेस कैंपेन एंड ऑल, यू हैव टू मेक श्योर दिस थिंग. ओके, आर इकोनॉमी, वी कैन नॉट अफोर्ड थर्ड लॉकडाउन. थर्ड लॉकडाउन आप बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते हो, दैट्स द पॉइंट हियर. एंड फॉर दैट यू हैव टू मेक श्योर दैट दिस मास्क यूज इज मस्ट. वो जरूर जरूर आपको करना पड़ेगा, बट इट इज गोइंग टू बी अ डिफिकल्ट थिंग. ओके, सो एडवर्टाइजमेंट कैंपेन पे गवर्नमेंट को थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना चाहिए. ठीक है जी. सो अदर थिंग इज दैट लाइक द नंबर्स दैट आर कमिंग आउट, इट इज इंडिकेटिंग दैट ओके दैट द पेंडेमिक इज गोइंग डाउन इन इंडिया. चीजें कम हो गई हैं यहाँ पे, वैक्सीनेशन रेट इज रियली वेरी हाई. ओके, सो देर वॉज अ डेटा विच स्टेट्स दैट 70% ऑफ द यूथ हैज बीन वैक्सीनेटेड, मीन्स पार्शियली वैक्सीनेटेड. एक डोज तो सबने लगवा ही ली है, ठीक है ना. सो अदर थिंग दे आर पॉइंटिंग आउट दैट ओके कि भी ठीक है, ये अच्छी चीज है. वीक नंबर्स, मतलब वीकली नंबर्स आ रहे हैं, एंड इट इज पॉइंटिंग आउट दैट आइदर वी हैव अ हर्ड इम्यूनिटी, कि हर्ड इम्यूनिटी हो चुकी है. ओके, और वैक्सीनेशन आपने बहुत अच्छा किया है, बट द पॉइंट इज दैट कितना नंबर है. डू वी हैव एनी डाटा रिलेटेड टू दैट, क्या वो डाटा आपके पास है. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू अवॉइड फ्यू थिंग्स. वाई वी आर सेइंग दैट मास्क इज मस्ट. मास्क क्यों मस्ट है आपके लिए? सी, री इन्फेक्शन आप बिल्कुल भी जो है अफोर्ड नहीं कर सकते. ओके, री इन्फेक्शन वी कैन नॉट अफोर्ड दिस एट ऑल, एंड वी कैन नॉट अफोर्ड दैट ओके दैट वायरस म्यूटेट्स एंड अनदर वेरियंट कम्स आउट. ऐसा हो सकता है कि एक और वेरियंट यहाँ पे निकल के आ जाए, विच कैन क्रिएट ट्रबल फॉर यू. ओके, विच कैन क्रिएट ट्रबल फॉर यू. सो एट एवरी कॉस्ट वी हैव टू अवॉइड दैट. हर कीमत पे जो है आपको वो चीज अवॉइड करनी है, दैट्स द मोस्ट क्रिटिकल पार्ट हियर. ओके, सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. आगे चलते हैं. सो अदर देन दैट देर इज नथिंग मच, कुछ खास नहीं है. हाउ द लॉ कॉट अप विद द आर्टफुल डॉजर. ओके, सो अगेन वी आर नॉट गोइंग टू डील विद दिस इन डिटेल, इसको बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम लोग. लाइक दिस इज द केस स्टडी, यू कैन रीड इट ऑन योर ओन. ओके, सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. नाउ एम टू मेक इंडिया मिलिट्री पावर ऑन इट्स ओन स्ट्रेंथ. ओके, दिस इज वॉट प्राइम मिनिस्टर इज सेइंग, एंड दिस इज द पॉजिटिव डेवलपमेंट. क्यों? देखो, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो है, लाइक इट वॉज अ हेडेक, इट वॉज अ एलिफेंट इन द रूम, इट वॉज फेसिंग लॉट ऑफ इशूज. ओके, इट वॉज हाईली इनएफिशियंट ऑर्गेनाइजेशन, बहुत स्लो डिले होता था हर चीज का, क्योंकि सरकारी कल्चर बन गया था. इट वॉज अ इट एंडेड अप एज अ ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन. ओके, इट एंडेड अप एज अ ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन. नाउ आई एम टेलिंग यू दिस थिंग. सी, इस बात को समझने के लिए ये कितना बड़ी चीज है, आपको एक हिस्ट्री मालूम होनी चाहिए. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड, ड्यूरिंग योर वर्ल्ड वॉर टू, ओके, ब्रिटिशर्स दे एस्टेब्लिश्ड अ फैक्ट्री इन इंडिया जहां पे प्लेन्स रिपेयर होते थे. ओके, इट वॉज अ ह्यूज फैक्ट्री इन इंडिया जहां पे प्लेन्स रिपेयर होते थे. नाउ आई एम ड्रॉइंग अटेंशन हेयर, क्यों मैं लेके आ रहा हूं, बिकॉज ब्रिटिशर्स वेन दे लेफ्ट दे लीव दिस फैक्ट्री इन इंडिया इट सेल्फ. वो फैक्ट्री, वो अरेंजमेंट डिफेंस इंडस्ट्री का इंडिया के पास आ गया था, ठीक है ना. वो जो डिफेंस इंडस्ट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर था वो इंडिया के पास पहले से ही था, इंडिपेंडेंट होने से पहले, बिकॉज ब्रिटिशर्स दे डिड प्रोवाइडेड अस विद दिस इंफ्रास्ट्रक्चर. नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड, ऑन द अदर हैंड यू हैड चाइना. चाइना हैड नथिंग लाइक दैट. ओके, चाइना हैड नथिंग लाइक दैट. चाइना के पास इस टाइप की कोई भी चीज नहीं थी. बट नाउ यू कंपेयर द इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री एंड द चाइनीज डिफेंस इंडस्ट्री, दे आर वे अहेड देन अस. ओके, दे आर वे वे अहेड देन अस. हमने सारी चीज बर्बाद कर दी. एंड दिस इज वन ऑफ द एग्जाम्पल, दिस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड विच एंडेड अप एज अ ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन, एक सरदर्द डिले करने वाला. ओके, ये आपको दिखाता है कि हाउ वी स्पॉइल्ड द कंप्लीट डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर दैट ब्रिटिशर्स प्रोवाइडेड. आपको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहिए था, यू ऑलरेडी हैड दैट. ओके, सो राइट नाउ द गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू कंप्लीटली डिसॉल्व दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन. डिसॉल्यूशन इसका हो चुका है. ओके, एंड बेसिक आइडिया इज दैट गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू प्रमोट ट्रांसपेरेंसी, ट्रस्ट एंड टेक्नोलॉजी. ओके, दे वॉन्ट दैट इंडिया शुड एमर्ज एज अ मेजर डिफेंस एक्सपोर्टर, एंड इंडिया कैन प्ले दैट रोल. ओके, वी कैन डेफिनेटली प्ले दैट रोल एट द ग्लोबल स्केल, बिल्कुल हम कर सकते हैं. And like recently it is pointing out that defense exports have increased by 325% in last 5 years, while competitive cost is our strength, quality and reliability should be our identity. Okay, this is what he asserted. Competitive cost is our strength, quality and reliability should be our identity. So you have to provide an arrangement jahan pe aap
क्वालिटी के साथ चीजें डिलीवर कर सको. ओके दैट्स द इंपॉर्टेंट पार्ट हियर. सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. अदर देन दैट देर इज नथिंग मच, कुछ खास नहीं है इस अखबार में. ओके मीन्स ऑन दिस पर्टिकुलर पेज. सो फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमीशन फ्लैग्स द सिक्योरिटी कंसर्न ओवर ई वोटिंग. ओके डेफिनेटली कंसर्न आर देर. देखिए ई वोटिंग इतना आसान नहीं होगा. वाई आई एम सेइंग दैट बिकॉज एस वाई कुरेशी, देखिए presently the Telangana State Election Commission it is trying this particular arrangement ki mobile app ke through aap e-voting kar sako. Okay, mobile app ke through aap e-voting kar sako. So it's a good idea if they are able to provide or produce the foolproof system of voting. Agar wo bilkul provide kar paaye to bahut achhi cheez hai. Okay, so this is something that we have here. Now the point is that will it be safe? सो एस वाई कुरेशी साहब ये कहते हैं कि देखिए एस वाई कुरेशी इज ऑल्सो फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर. ओके चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही इज ऑल्सो पॉइंटिंग अबाउट दिस थिंग दैट ओके द ईवीएम टेक्नोलॉजी दैट वी आर यूजिंग इज 17th सेंचुरी ओल्ड. देखिए 17th सेंचुरी की है वो टेक्नोलॉजी एंड इट इज हाईली सिक्योर बट वी स्टिल डाउट द एफिकेसी ऑफ दैट टेक्नोलॉजी. तो केजरीवाल साहब ने तो बिल्कुल मुद्दा उठा ही दिया था कि ईवीएम जो है वो गड़बड़ है. ठीक है, वी स्टिल डाउट दैट. सो इन दिस अरेंजमेंट दिस विल बी द ऐप बेस्ड अरेंजमेंट. ये जो मोबाइल ऐप बनाएंगे उसके थ्रू ई वोटिंग कर रहे हैं ये. ठीक है ना, मोबाइल ऐप के थ्रू. नाउ विल इट बी सेफ अदर देन दैट. हमारे जो भी आप आंसर लिखो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड यू शुड नो अबाउट दिस थिंग. डू इंडिया हैव अ डाटा प्रोटेक्शन लॉ? क्या आपके यहां पर डाटा प्रोटेक्शन लॉ है? क्या आपको मालूम है कौन सा एक्ट है आपके यहाँ पे डेटा प्रोटेक्शन लॉ एग्जिस्ट करता है आपके यहाँ पे? क्या पार्लियामेंट ने पास कर दिया वो लॉ? दैट्स द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. आप ई वोटिंग कर रहे हो, ई गवर्नेंस कर रहे हो, स्मार्ट गवर्नेंस कर रहे हो, स्मार्ट सिटीज बना रहे हो, किस लिए बना रहे हो? विदाउट हैविंग अ डेटा प्रोटेक्शन बिल. योर कंट्री इज नॉट हैविंग अ डेटा प्रोटेक्शन बिल. योर डेटा, माई डेटा, नथिंग इज प्रोटेक्टेड हियर. कुछ भी प्रोटेक्टेड नहीं है इस देश में. ये आपको समझना पड़ेगा. सो दिस इज द सिनेरियो. ओके सो ये ठीक है, इट्स अ गुड थिंग दैट दे आर ट्राइंग समथिंग न्यू. कुछ नया ट्राई कर रहे हैं. दे माइट कम आउट विद द पॉजिटिव यू नो रिजल्ट बट स्टिल वी हैव टू वेट एंड वॉच कि क्या होगा. ओके अदर देन दैट देर इज नथिंग मच. सो हंगर इंडेक्स, पुअर रैंकिंग, डेवॉइड ऑफ ग्राउंड रियलिटी, दिस इज वॉट गवर्नमेंट इज सेइंग. So you should know about this thing. Global Hunger Index has pointed out that okay, this is India's rank. India is ranking at 101 spot. Okay, out of 116 countries. Okay, so सबसे बुरे हैं हम लोग यहाँ पे. हमारे नेबरहुड में देखो तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, they all are performing well. सारे के सारे हमसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं. That's the point here. Okay, और हम 101 नंबर पे हैं. There are concerns. So government is saying that the method by which they are calculating is unscientific. तो सरकार आपकी कहती है कि जिस मेथड से वो बनाए जा रहे हैं वो इंडेक्स निकलता है दैट इज अनसाइंटिफिक. दिस इज वॉट गवर्नमेंट इज सेइंग. सो वन थिंग इज दैट आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कैसे पीछे हट सकते हो. ओके द वन वे इज दैट आप रिकोगनाइज ही ना करो कि प्रॉब्लम एग्जिस्ट करती है. सो दिस इज वॉट गवर्नमेंट इज डूइंग राइट नाउ. ओके सो इंडिया इज रैंक एट 101st. इंडिया इज बिंग नेबर, इंडिया इज नेबर लाइक पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, दे आर अहेड ऑफ अस. ओके सो दिस इज द पॉइंट हियर. नाउ इंडियन गवर्नमेंट इज सेइंग दैट देयर मेथडोलॉजी इज पुअर. ओके जिस मेथड से वो लोग रैंक निकालते हैं वो गड़बड़ है. अब ऐसा इंडिया कह रहा है यहाँ पे. ठीक है जी, ऐसा इंडिया कह रहा है यहाँ पे. बट लास्ट ईयर वी वर एट 94 पोजिशन. नाउ वी हैव लाइक गेन्ड 6-7 स्पॉट्स. वी आर एट 101. तो ये कुछ चीजें हैं जो इन्होंने बताई हैं यहाँ पे. ठीक है, सो वन थिंग इज दैट इंडियन गवर्नमेंट हैज इशूड द स्टेटमेंट कि ये अनसाइंटिफिक है. ओके तो कुछ भी यहाँ पे जो है सही नहीं है. एंड अदर थिंग इज दैट पब्लिशिंग एजेंसीज ऑफ ग्लोबल हंगर रिपोर्ट लाइक कंसर्न वर्ल्ड वाइड एंड वेट हंगर लाइफ. ओके दीज आर द लाइक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन फॉर योर प्रीलिम्स. यू शुड नो दैट विच एजेंसीज आर एसोसिएटेड विद द ग्लोबल हंगर इंडेक्स. ओके सो ही इज सेइंग दैट द गवर्नमेंट इज सेइंग दैट मेथडोलॉजी इज अनसाइंटिफिक. ओके कि काफ़ी ज़्यादा एजम्पशन है उसके अंदर और ये प्रॉब्लम है. ठीक है ना, अब ये सारी चीज़ें हैं दैट हाउ आर यू गोइंग टू कैलकुलेट योर दिस स्कोर. आप स्कोर कैसे कैलकुलेट करते हो? सो यू लुक इन टू अंडर नरिशमेंट, चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टंटिंग एंड चाइल्ड मोर्टैलिटी. ओके सो दीज आर द फोर एरियाज जिसके बेस पे आप ये रैंकिंग निकालते हो.
सो दिस इज वॉट यू शुड नो, ये सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है ना, कि क्या फंडा यूज होता है. सो दिस इज द प्रेजेंट सिचुएशन एज आई टोल्ड यू, लाइक कैसे आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से हट सकते हो. यू जस्ट डोंट इवन रिकोगनाइज द प्रॉब्लम. दिस इज द सोल्यूशन दैट वी हैव. ओके, इंस्टेड ऑफ इम्प्रूविंग योर डिलीवरी सिस्टम, जो करप्शन लीकेजेस हैं वो इम्प्रूव करने के बजाय आप सीधा कह दो प्रॉब्लम ही नहीं है जी, तो इम्प्रूव क्या करना है. ओके, सो जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा. सो यू हैव टू लुक इन टू ऑल दीज थिंग्स, ठीक है ना, ये सब चल रहा है ना. भूटान चाइना साइन MOU फॉर 3 स्टेप प्रोसेस टू टू लाइक टू इम्प्रूव देयर, टू एक्सपीडाइट देयर बाउंड्री टॉक्स. सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग राइट नाउ. वी हैव टू कीप अ क्लोज वॉच ओवर इट. हमें बिल्कुल बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा, ऐसा ना हो दैट भूटान लाइक माइट कम अंडर प्रेशर फ्रॉम चाइना और प्रॉब्लम हमें हो जाए. ओके, यस्टरडे आई टोल्ड यू अबाउट दैट ट्राई जंक्शन थिंग. सो वी डिस्कस्ड अबाउट इट, हमें हमने डिस्कस किया था. ओके, अदर देन दैट देर इज नथिंग मच, लाइक कुछ भी खास नहीं है यहाँ पे. ओके, सो विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. आगे चलते हैं, देखते क्या है. नाउ फॉल इन स्टबल बर्निंग इंसिडेंट्स इन पंजाब एंड हरियाणा सेज द पैनल. देखिए, सो दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर यू, इंपॉर्टेंट इन द सेंस सपोज लाइक देर कैन बी अ केस स्टडी कि भी होगी स्टबल बर्निंग और अब आपको बताना है कि यार लाइक हाउ यू आर गोइंग टू रिजोल्व दिस इशू. यू आर वर्किंग एज अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर. ओके, सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग लाइक वट एग्जैक्टली दे हैव डन. सो गवर्नमेंट्स ऑफ दीज पर्टिकुलर स्टेट्स दे हैव टेकन मैनी इनिशिएटिव्स. हैप्पी सीडर इज वन ऑफ दैम. ओके, हैप्पी सीडर के बारे में आप थोड़ा सा रीड कर लो ऑन योर ओन, ठीक है ना. ये सेल्फ है आपका, सेल्फ स्टडी है हैप्पी सीडर, वट एग्जैक्टली इट डज. ओके, यू हैव टू रीड इट ऑन योर ओन बिकॉज यू नीड टू अंडरस्टैंड द वे दे आर आस्किंग क्वेश्चन. ओके, यूपीएससी जैसे टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन पूछ रहा है तो हैप्पी सीडर के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है ना. अदर थिंग इज दैट यूज ऑफ बायो डिकम्पोजर्स. ओके, यूज ऑफ बायो डिकम्पोजर्स, दिस इज द अनदर यूज दैट वी हैव, यूज ऑफ बायो डिकम्पोजर्स, ठीक है. सो ये भी हमने यूज किया है. देन यू प्रोवाइडेड दैम विद इंफॉर्मेशन फार्मर्स को, थोड़ी बहुत और भी हल्की फुल्की स्टेट लेवल पर स्कीम चली होगी. अदर देन दैट वन थिंग दे आर पॉइंटिंग दैट ओके मिटियोलॉजिकल कंडीशन आर ऑल्सो इंपॉर्टेंट हेयर, उसकी वजह से भी पॉल्यूशन नहीं हुआ है. सो ये आपको मालूम होना लाइक यू शुड नो अबाउट दिस थिंग, दिस इन दिस पर्टिकुलर रीजन. ओके, सो विंटर्स के टाइम पे हवाएं नहीं चलती. जब हवाएं नहीं चलती डेफिनेटली द जो एयर बलून बन जाता है वो एक पोल्यूशन का, ठीक है ना, एक ऐसी गैसेस का बलून बन जाता है एंड लाइक वो वहां से निकलता नहीं है एंड इट क्रिएट्स अ प्रॉब्लम. ओके, सो इफ द मेटेरोलॉजिकल कंडीशंस आर फाइन, इफ हवाएं अच्छे से चल रही हैं तो भी जो है पोल्यूशन थोड़ा कम होगा, ठीक है. सो यू शुड नो अबाउट ऑल दीज थिंग्स. सो ये भी थोड़ा सा आपको मालूम होना चाहिए. सो आई टोल्ड यू अबाउट द हैप्पी सीडर, आप उसको थोड़ा रीड आउट करें. ओके, सो अदर देन दैट देर इज नथिंग मच, कुछ खास नहीं है यहाँ पे ऑन दिस पर्टिकुलर पेज एज वेल. ओके, सो इंडिया ओपन्स टू फॉरेन टूरिस्ट टू लेट सेज द ट्रैवल इंडस्ट्री, बट एटलीस्ट ओपन तो हुए. ओके, बट एटलीस्ट ओपन तो हुए, ठीक है ना. तो ये पॉइंट आपको समझना है यहाँ पे, ठीक है. एंड वाई द टूरिज्म इंडस्ट्री इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज 2-3 days back there was an editorial which was pointing about this thing. Okay, 2-3 days पहले एक editorial था which was pointing about this thing, that which was pointing about this thing that okay, that if you are going to spend 10 lakh rupees, it is going to generate 78 jobs in tourism industry. Now the same amount if you are going to spend in say IT industry, तो IT industry में अगर आप spend करते हो तो 10 नौकरियां बनती हैं. Okay. So they are saying that tourism industry is really very important. Okay, really very important for India. ठीक है ना? So this is your homework. Can you tell me the size of tourism industry in India? Okay, size in terms of billions. Indian industry कितनी बड़ी है? In terms of GDP, tourism industry कितनी बड़ी है? India की GDP के size पे हिसाब से. ठीक है? So ये आपको बताना है. Because whenever there will be a question on tourism industry in your GS paper 3, GS paper 3 पे जब भी आपका जो question आएगा, सो यू हैव टू मैंशन दोज फैक्चुअल थिंग्स. वो सारी फैक्चुअल चीजें आपको यहाँ पे मैंशन करनी पड़ेंगी. सो जस्ट गूगल इट, लेट मी नो दैट ओके इन टर्म्स ऑफ जी डी पी परसेंटेज वट इज द साइज ऑफ इंडियन टूरिज्म इंडस्ट्री, कितना हो सकता है. सो ये आप हमें बताइए यहाँ पे, ठीक है ना. अदर देन दैट अदर प्रोस्पेक्ट इज अबाउट द एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन. अदर प्रोस्पेक्ट इज अबाउट एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन. ओके, सो कितनी एम्प्लॉयमेंट यहाँ से जनरेट होती है. अगेन आई टोल्ड यू अबाउट दिस थिंग, दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर योर जीएस पेपर 3, ठीक है. सो अदर देन दैट देर इज नथिंग मच, कुछ खास नहीं है यहाँ पे. ओके, 41 किल्ड इन ब्लास्ट एट अफगान शिया मॉस्क.
एंड वर्ल्ड इज कंसर्न अबाउट दिस थिंग, कंसर्न अबाउट द सेकुलर क्रीडेंशियल ऑफ तालिबान, उनके कोई सवाल ही नहीं पैदा होता सेकुलर होने का. ओके, सो इस टाइप की कुछ चीज वहां पे हुई है एंड वी हैव टू अवॉइड सच थिंग. अदर थिंग इज दैट लाइक देर इज अनदर न्यूज. ओके, सो पुतिन इज सेइंग दैट आईएस फाइटर्स आर अमासिंग इन अफगानिस्तान. दैट्स द अनदर ग्लोबल चैलेंज दैट वी आर गोइंग टू फेस. ओके, ये एक अलग लेवल का चैलेंज है जो हम फेस करने वाले हैं. Because we never wanted ISIS to occupy the vacuum which has been created. We never wanted ISIS to occupy the vacuum. And this is what is happening right now in your neighborhood. Okay. So Afghanistan, हम अपना neighborhood मानते हैं. It shares border with the Kashmir part. ठीक है ना? So आपको याद होना, ये अच्छे से मालूम होना चाहिए. Okay. So right now वो जो area है वो पाकिस्तान occupied Kashmir में है. पाक occupied Kashmir में है. Okay. बट द थिंग इज दैट वी स्टिल कंसिडर दैट टू बी इंडियन पार्ट, और अफगानिस्तान आपका इमीडिएट नेबर है. नाउ इफ दे आर अमासिंग लाइक आई एस फाइटर्स वहां पे आ रहे हैं, इट इज गोइंग टू क्रिएट ट्रबल फॉर द होल रीजन. इट इज गोइंग टू क्रिएट ट्रबल फॉर द होल रीजन. ओके, दिस इज द पॉइंट हेयर, दिस इज द पॉइंट हेयर. ठीक है ना? सो ये सबके लिए कंसर्न है, ग्लोबल कंसर्न है. ओके, सो अदर देन दैट देर इज नथिंग मच. सो यू एस टू अलाउ फुल्ली वैक्सीनेटेड ट्रेवलर्स फ्रॉम नवंबर 8. ओके, सो थिंग्स आर मूविंग इन राइट डायरेक्शन. लेबनन ऑन एज आफ्टर सेक्टेरियन अनरेस्ट. नाउ लेबनन इज इन न्यूज. सो दिस इज योर होमवर्क. ओके, दिस इज योर होमवर्क. सो यू हैव टू टेल मी लेबनन वेदर इट ओपन्स अप इन मेडिटेरेनियन सी और रेड सी. ओके, दिस इज योर होमवर्क. यू हैव टू टेल मी वेदर मेडिटेरेनियन सी में ओपन होता है लेबनन या रेड सी में ओपन होता है. ओके, यू हैव टू टेल मी दिस थिंग, लेबनन वेदर इट ओपन्स अप इन मेडिटेरेनियन सी और इन रेड सी, किस में ओपन अप होता है. यू हैव टू जस्ट लेट मी नो. सो इफ देर विल बी अ क्वेश्चन, इट विल बी अ मैप बेस्ड क्वेश्चन. पूरा का पूरा मैप बेस्ड क्वेश्चन वहां पे आएगा. सो दिस इज द पॉइंट. अदर थिंग इज दैट इट इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ इनस्टेबिलिटी इन योर वेस्ट एशिया. ओके, ये वेस्ट एशिया के अंदर एक और एग्जाम्पल है इनस्टेबिलिटी का. नाउ द पॉइंट इज दैट इट कैन ट्रिगर टू अदर एरियाज एज वेल. बाकी एरियाज में भी ये ट्रिगर हो सकता है, वेस्ट एशिया के उधर एरिया में भी फैल सकता है. दैट्स द कंसर्न हियर. ठीक है ना? एंड हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट होती है. ओके, सो इट ओपन्स अप इन मेडिटेरेनियन सी, पीपल आर लाइक शेयरिंग इन्फॉर्मेशन विद अस. ओके, तो वो ऑलरेडी शेयर कर रहे हैं हमारे साथ इन्फॉर्मेशन. ठीक है, सो अदर देन दैट प्रिंस राज इज ऑल्सो शेयरिंग द इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू द टूरिज्म रिलेटेड डेटा. सो टूरिज्म जनरेटेड नियर अबाउट 198 बिलियन और एंड दैट इज द 6.8% ऑफ योर GDP. ओके, एंड सपोर्टेड 39 मिलियन जॉब्स, सपोर्टेड 39 मिलियन जॉब्स which is 8% of your total employment. So this is the statistics, these are the statistics which are really important for you. Ye sare statistics aapke liye important hai. While writing an answer on tourism industry, you have to provide these statistics because this is going to show that this industry is really very important. And this industry was very much impacted because of the COVID. COVID se sabse zyada impact aapki tourism industry hui thi. Okay? So ye point aapko zarur yahan pe mention karne hai. Theek hai na? So we'll move to the next part now. Now US India ministerial dialogue adds focus on climate change. Okay, dekhiye duniya ka focus hamare climate change ke upar kyun hai and why India. See, the point is that due to our consumption and the population size. So in the future, I told you about this thing. Presently, if you are using street light, agar aap light use kar rahe ho, okay, and if you are using fan, agar aap fan use kar rahe ho, in some household they are using fan. Okay, so what will happen, they will move to coolers. So people who are using coolers, they will move to air conditioners. Theek hai. Other than that, we are saying that we want to become a manufacturing hub. Aap manufacturing hub banna chahte ho. Okay, the point is that in all these things it shows that your power consumption is going to increase. Okay, aapka power consumption bilkul increase hone wala hai. So that's why world over the focus is on India. That okay, here is a nation which is going to grow at 8-9% of the growth rate, and power projection, power demand is going to increase in this particular country. So it is important that generation of that power should be from a cleaner source. So ye reason hai that world over countries are putting pressure on us. Okay, that we have to improve our system. Ye sab hume improve karna hai. Lekin
वन थिंग दे वॉन्ट यू टू डू बट दे डोंट वॉन्ट टू शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी विद यू. ये आपको तो करने को कह रहे हैं लेकिन खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं. दैट्स द इंडियन कंसर्न. अदर कंसर्न इज दैट यू हैव टू मूव आउट योर पॉपुलेशन फ्रॉम पॉवर्टी फ्रॉम हंगर. यू हैव टू प्रोवाइड देम विद बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग प्रोवाइड करना है. द पॉइंट इज दैट कैन यू टेक दिस राइट टू डेवलपमेंट फ्रॉम योर फ्यूचर. क्या आप अपने जनता से ये राइट जो है आप छीन लोगे? बिकॉज इफ यू विल नॉट बी एबल टू प्रोवाइड क्लीन एनर्जी तो क्या आप एनर्जी भी नहीं बनाओगे? दैट्स द पॉइंट हेयर. दैट्स द पॉइंट हेयर. ओके, डेफिनेटली कोल इज इंपॉर्टेंट. कोल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है. वी कैन नॉट रिड्यूस आर डिपेंडेंस ड्रास्टिकली फ्रॉम कोल. एकदम ड्रास्टिकली कोई डिपेंडेंस आप कम नहीं कर सकते हो. यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. ओके, सो राइट नाउ द टॉक्स आर गोइंग ऑन दैट ओके डेवलप्ड कंट्रीज दे आर शोइंग दैट दे विल कमिट टू द 100 बिलियन पर ईयर टारगेट. ओके, जो ग्रीन क्लाइमेट फंड बना के $100 बिलियन देने की बात थी एंड दे आर गोइंग सेइंग दैट ओके वी विल डील विद दैट वी आर गोइंग टू प्रोवाइड दैट हम ये सब अच्छा अच्छा कर देंगे. ठीक है ना, बोथ साइड्स देयर रीअफर्म दैट ओके देयर विल बी अ कलेक्टिव डेवलपमेंट और डेवलपिंग कंट्रीज की बिल्कुल हेल्प की जाएगी. पब्लिक एंड प्राइवेट सोर्सेज वट एवर दे हैव दे विल ट्राई टू हेल्प इन देयर फुल कैपेसिटी और $100 बिलियन का अरेंजमेंट कर देंगे. 2-3 days बैक देयर वॉज अ डेटा. ओके, देयर वॉज अ डेटा. यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. सो द पॉइंट इज दैट वट दैट डेटा वॉज पॉइंटिंग आउट. दैट डेटा वॉज पॉइंटिंग आउट दैट ओके दे आर जस्ट प्रोमिसिंग 100 बिलियन पर ईयर. It is going to be quite less. Okay, it is going to be quite less. So the projected demand is that by 2030, you will be requiring $300 billion. You will be requiring $300 billion. That's the demand. Okay, of money that will be required. Itna bada fund aapko chahiye hoga. And other thing is that this is just by 2030. What after that? So by 2050, they are coming out with the statement data that the global population, especially the developing countries, they will be requiring near about $500 billion. $500 billion. So 2030 mein $300 billion chahiye honge aur aage $500 billion. So right now they are just promising $100 billion. So it is going to be less. Okay, it is going to be less. So do we have any future map? Kya koi future map kisi ne prescribe kiya hai? क्या ये दीज डेवलप्ड कंट्रीज विल आर दे कमिंग आउट विद एनी आइडिया कि फ्यूचर में सपोज इफ देर इज मोर रिक्वायरमेंट ऑफ फंड्स विल दे कमिट टू दैट. विल दे कमिट टू दैट. दिस इज द डिबेट राइट नाउ. ओके, दिस इज द डिबेट राइट नाउ विच इज गोइंग ऑन. डेफिनेटली इट्स अ गुड थिंग दैट ओके इंडिया एंड यू नो वेस्टर्न कंट्रीज दे आर कमिंग टू टर्म्स. चीजें बिल्कुल सुधारने की कोशिश कर रहे हैं ये. ओके, बट इट इज नॉट गोइंग टू बी ईजी क्योंकि ये मेजर डिबेट होने वाली है. ठीक है ना, टुडे यू माइट बी रेडी बट 3-10 years डाउन द लाइन $100 billion सफिशियंट नहीं होगा. ओके, सो दिस इज फ्यू थिंग दीज आर फ्यू थिंग्स दैट यू शुड नो एंड अदर देन दैट सो ये सारी चीजें याद रखनी है. देखिए, सो UPSC पैटर्न हैज चेंज. सो दिस टाइम दे हैव आस्क्ड लाइक क्वेश्चन रिलेटेड टू स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे हैं उन्होंने. ओके, सो यू शुड हैव सम आइडिया अबाउट दैट ऑल्सो. सो दिस इज योर होमवर्क. एटलीस्ट थोड़ा रीड कर लेना थॉमस कप किस किस के बीच होता है एंड कैसे होता है. ओके, सो जस्ट हैव अ ब्रीफ रीडिंग ऑफ इट. ओके, डोंट गो इन डिटेल, जस्ट हैव अ ब्रीफ रीडिंग ऑफ इट. वो थोड़ा बहुत आपको अपने एंड पे भी करना पड़ेगा. ठीक है ना, सो दिस इज द रिक्वायरमेंट बिकॉज ट्रेंड इज चेंजिंग. ओके, सो वी ऑल्सो हैव टू इवॉल्व विद द ट्रेंड. हमें भी अपने बदलते ट्रेंड के साथ बदलना पड़ेगा, अदरवाइज वी विल एंड अप उसकी प्राइस हम अपने एग्जाम में जरूर पे करेंगे इफ यू आर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दैट. सो दिस इज द ट्रेंड दैट UPSC हैज चेंज. दे हैव आस्क्ड 3 questions रिलेटेड टू स्पोर्ट्स. सो ये कुछ आपको भी करना पड़ेगा. ठीक है ना, सो दिस इज व्हाट वी हैव. ओके, सो दैट्स इट फॉर द डे. थैंक यू वेरी मच. Hello Yusuf, so you are in 9th class and you want to pursue civil services. So this is my suggestion that do focus on your NCERTs. Okay, whatever you are reading right now, so you focus on NCERTs. You are in class 9, so this is what I can suggest you right now.
सो आप सिर्फ जो है अभी एनसीईआरटीज अच्छे से पढ़े हैं. सी यू नीड टू अंडरस्टैंड वी हैव अ क्रैमिंग सिस्टम. ओके वी आर नॉट सपोज टू क्रैम थिंग्स. जस्ट हैव द अंडरस्टैंडिंग ऑफ एनसीईआरटीज. वट एवर इज रिटन ओवर देयर आर यू एबल टू सी दैट थिंग इन द सोसाइटी. तो अगर आप सेकुलरिज्म की बात करते हो तो आपको क्या समाज में नजर आता है वो. दैट्स द पॉइंट हियर. ओके सो दैट्स इट.